लेके आऊँ टॉप अल्टीमेट टेढ़ा मेल कुर्बानी 2027 के लिए। शौक वाली चीज़ खड़े कानों में देखो माशाल्लाह, वही टाकों में प्योर गुलाबी 8 से 9 महीने इसकी एज है भाई कन्फर्म माशाल्लाह। बड़ा टेढ़ा लेके आऊँ, ये चेक करो भाई, ठीक है ना भाई। खड़े कानों में खीरा माशाल्लाह, बड़ा टेढ़ा लेके आऊँ, नस्ली चीज़ हकल यार। ये चला फिरा के दिखा रहे माशाल्लाह, ये देखें, ये चेक करो प्योर गुलाबी टॉप क्वालिटी में टेढ़ा दिखा रहा हूँ, बड़ा माशाल्लाह टॉप क्वालिटी में टेढ़ा दिखा रहा हूँ। 9 महीने भाई इसकी एज है, खीरा वही टाखों में माशाल्लाह प्योर गुलाबी। ये चेक करो प्योर, ये चेक करो प्योर गुलाबी नस्ली टेढ़ा लेके आऊँ, बड़ा प्योर गुलाबी वही टाखों में। मज़े की बात है, खड़े कानों में लाजवाब। ये चेक करो नस्ली चीज़ प्योर गुलाबी टेढ़ा, 9 महीने इसकी एज है, बड़ा टेढ़ा प्योर गुलाबी भाई वही टाखों में आ रहा है। मज़े की बात है, खीरा भी माशाल्लाह नस्ली चीज़, शौक वाली चीज़ टॉप क्वालिटी में दिखा रहा हूँ आपको। खड़े कानों में भी बड़ा टेढ़ा, ये चेक करो दांतों में भी अभी खीरा है, 8 से 9 महीने इसकी एज है कन्फर्म। ये चेक करो भाई, खड़े कानों में टॉप क्वालिटी में बड़ा टेढ़ा माशाल्लाह वही टाखों में, और प्योर गुलाबी में आ रहा है भाई माशाल्लाह। ये चेक करो हकल है, ये चेक करो, ठीक है ना भाई, हकल है यार। ये चला फिरा के दिखा रहे हैं आपको माशाल्लाह। ये चेक करो टॉप क्वालिटी में बड़ा टेढ़ा दिखा रहा हूँ, खूबसूरत लाजवाब चीज़ खड़े कानों में प्योर वाइट गुलाबी में भाई माशाल्लाह। ये चेक करो नस्ली चीज़ खड़े कानों में, ठीक है ना भाई। ये चेक करो, ठीक है हकल है यार। चला फिरा के भी दिखा रहे हैं आपको माशाल्लाह, ये देखें।